बेटा कै रोटी बनाऊं तेरी? 4 रोटी बना दे मम्मी। 4 खा लेगो तू मेरे हाथन की? अरे यार, अगर मुंह पे खाई ना गई तो मम्मी बहुत सुनाएगी। ऐसे कर मम्मी, 3 बना दो। मोटी रोटी बनाऊंगी, देख लीजो, खा भी लेगो। अरे हाँ यार, मम्मी तो रोटी मोटी मोटी बनावे। ऐसे करो, 2 की कह दूं। मम्मी ऐसे करो, 2 बना दो तुम। दाल बनाई है, 2 रोटी बना रही हूँ तेरी। अरे दाल की गैल तो मैं अब 1 ही रोटी खाऊंगा। मम्मी ऐसे करो, 1 ही रोटी बना दो तुम। तेरी 1 रोटी के ऊपर का मैं चून मारने बैठूं? चल यूं ही सो जा।